रोम रोम भाइयों, आइए देखते हैं, मजा आएगा। चलो सिस्टम पार देंगे। हे भगवान, तेरी लीला अपरंपार है। राम राम सभी मित्रों को, जय श्री श्याम। और आज सुबह सुबह जब मैं जगा, 2 दिन से जैसू को ना ज़्यादा से खांसी आ रही थी। मैं जा रहा हूँ डॉक्टर को दिखाने के लिए, और जैसू उधर अपनी मम्मी के साथ खेल रहा है। अभी आओ बेटा, आ जाओ। क्या होगा तुम्हें? देखो उधर, हेलो कर दो, हेलो बाय, हेलो। चलो डॉक्टर के पास, चलो। अभी डॉक्टर के पास जाएंगे, फिर इनको देखेंगे क्या बता रहे हैं वो, फिर इसको दवाई दिलवा के बाद में सभी रूम पे आएंगे। चलो। डॉक्टर राम राम। तो फाइनली गाइस मैं पहुंच गया डॉक्टर साहब की दुकान पे, और डॉक्टर साहब को जैसू को दिखा रहा हूं। तो अभी जैसू को देख रहे हैं डॉक्टर साहब। ये लगा दिया उन्होंने पारा किसका बुखार चेक करने के लिए, और जैसू की मम्मी लिए है, और डॉक्टर साहब अभी दवाई देंगे निकाल के। और अब इनकी तो तुम रोम रोम भाइयों हो जाती है वहाँ पे पंचायत सिस्टम पार देंगे। तो अभी जैसू को डॉक्टर साहब बताए कि फाइनली ठीक है, और दवाई भी दे दी। तो हम वहाँ से निकल लिए, और निकलने के बाद मैं सीधा जाता हूँ कमरे पे। तू मेरे साथ खेलने लगा, और फाइनली अभी ये ठीक है। जैसू क्या है? कोई गंदगी आगे मानना डबल लाओ इसमें। बाय। फाइनली अब जैसू हमारा सो रहा है, नहा धो के अपना रिलैक्स कर रहा है। इसको दवाई पिला दी थी जो डॉक्टर साहब ने दी, और ये देखो इधर सो रहा है अपना मस्त। ओए सो गया है, और अब ये जगेगा, फिर इसको एक बार दवाई पिलानी है। तो फाइनली अब ठीक है, और देखते हैं कितने दिनों में इसको आराम मिलता है। फिर इसको आगे के डॉक्टर साहब बोले 2 दिन बाद फिर दिखाना है, 2 दिन बाद फिर दिखा के बाद फिर ये ठीक हो जाएगा। फिर हमारे साथ ऐसा ही खेलता रहता है, मुझे कोई टेंशन नहीं है, और बढ़िया से खेलता है। बस आप लोगों का इतना प्यार है गाइस, और बस ऐसे ही सपोर्ट करते रहो। आप लोगों को प्यार चाहिए, सपोर्ट चाहिए, और कुछ नहीं चाहिए आपसे। थैंक यू। रोम रोम भाइयों, राधे राधे। सिस्टम पार देंगे।